सुबह उठने का अलार्म हम सब ने न जाने कितनी बार लगाया होगा। 4 बजे उठना है, 5 बजे उठना है, 6 बजे उठना है। और सुबह जब अलार्म की घंटी बजती तो हम क्या करते? मन क्या कहता है उस वक्त? 5 मिनट सो जा। मन ये नहीं कहता कि नहीं उठूंगा, तो फिर तो आप समझ जाओगे ना मन की चाल। मन ऐसे चाल चलता है कि आपको भनक तक नहीं लगती कि मन कर रहा है आपके साथ काम। कहता है 5 मिनट, बस 5 मिनट और ले ले। कहता है ठीक 5 मिनट, 5 मिनट क्या जा रहा है, टपक। इस बार जो आपकी नींद खुलती है 2 घंटे बाद खुलती है, सीधा 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे खुलती है।